हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप कि आप अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज मैं आपको बताने वाला है कि आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन कैसे चेंज करेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे, आपको देखना है और फॉलो करना है। वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना है। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये फ्रेंड आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है फ़ोन में सेटिंग को ओपन करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में साउंड पे आपको क्लिक कर लेना। साउंड पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको काफ़ी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो इस प्रकार आप अपने फ़ोन में यहाँ पर आपको काफ़ी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो इस प्रकार अपने फ़ोन में यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा एडवांस। तो आपको एडवांस पे क्लिक कर लेना है। एडवांस पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन साउंड। तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद में इस प्रकार अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करेंगे। जो भी रिंगटोन आपको चाहिए आप यहाँ से अपने फ़ोन में सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपको ओके कर देना है। तो इस प्रकार अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करेंगे। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये फ्रेंड आपको ऑप्शन देखने को अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। मिलते हैं अगले नेक्स्ट इंटरेस्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।